सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं आईक्यू के फ़ोन में वॉल्यूम कैसे बढ़ाए। अगर वॉल्यूम प्रॉब्लम आपका बंद होगा जैसे कम हो चुका है, आप चाहते हो उसको बढ़ाने को, तो कैसे बढ़ाओगे इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। कोई भी आईक्यू का फ़ोन हो सब में सेटिंग कर पाओगे। इसके लिए आपको फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेना। जब सेटिंग ओपन करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है इस प्रकार से। जब स्क्रॉल डाउन कर लोगे यहाँ देख सकते हैं इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना वॉल्यूम वाले। जब इस पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पे देखने को आपको मिल जाता है मोबाइल का बढ़ाना चाहते हो या रिंगटोन का या नोटिफिकेशन का या अलार्म का, ये नीचे का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर इस पर आप इसको भी ऑन कर देना। जब इसको ऑन कर दोगे यहाँ से वॉल्यूम प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो। अगर यहाँ से ऑन हो कर सकते हो। अगर गैस इसको बंद कर दोगे तो आप में देख सकते हैं इसको ऑन करने पे क्या फ़र्क पड़ता है। यहाँ पे जैसे बंद रहेगा तो 100% तक बढ़ा दो। अगर ये इसको ऑन कर दे तो यहाँ से 150% आवाज़ इसकी बढ़ा सकते हो। और इसके बाद यहाँ से गैस ऊपर से भी बढ़ा सकते हो। इसी प्रकार से आपको सेटिंग करना है और कुछ भी नहीं करना है।